In today's video, we are going to see how your future 90 days are going to look like. This video is like the foreground ki you know aapko kaisi mehnat karni hai and how you know you can inculcate all the 19 subjects, revision kaise include karna hai, GTs kab dena hai, kaun sa schedule follow karna hai GT ke liye, because this can get overwhelming, overbearing at this time. And ye last leap hai. There are people who have been studying from like 2 years back, 3 years back, and abhi aate aate they are just so tired and they take a break, sit back, and yehi wo time hai. जो लोग अभी लास्ट में भी स्टार्ट कर रहे हैं ना, वो इतना ज़ोर से पुश करते हैं कि वो उन 3 साल से पढ़ रहे उन लोगों को भी पीछे छोड़ दें, राइट? सो दिस इज़ योर लास्ट पुश, यू कैन नॉट मूव बैक, एंड बस करना है. तो टुडेज वीडियो विल टेल अबाउट यू नो एवरीथिंग अबाउट like what you can do, and let's just begin. So this video is exclusively for you know people who are going to give this June session that will be held on 6th of July. So this is you know a strategy video, strategy of you know 90 days, approximately 90 days you have. Today is 6th when I'm recording this video, but obviously it is 9:30. And what if you see this video, then you just have to feel motivated by this video. First of all, I hope this video reaches to you by today. And all you have to do is think about how you are gonna you know put all the hard work, and you know you need to develop intention. So I'm giving 6th of April to think, to develop intention and to motivate yourself. You have to motivate yourself each and every day from now on. Like you take bath, even if you're not taking bath daily, but you need to motivate yourself daily. So yeah, first subject that I am suggesting is go with surgery. 7th, 8th, 9th, 3 days more than enough, right? And what I'm suggesting is आपको ये जो भी मैं अभी बता रही हूँ, दिस इज़ द टाइम वेर यू शुड मेक योर शॉर्ट नोट्स. सो यू आर डूइंग योर सर्जरी, यू आर आइडेंटिफाइंग ऑल द इम्पॉर्टेंट यू नो होल टॉपिक, लाइक फॉर एग्जांपल एनल फिस्टुला और ईसोफेगस या फिर TEF. तो ये सारे इम्पॉर्टेंट टॉपिक आपने आइडेंटिफाई कर लिए. इन शॉर्ट, वेरी वेरी प्रिसाइज वे में आपको शॉर्ट नोट्स बनाने हैं. एंड या making short notes is really important. This is the time you have to make your short notes, right? So you're doing surgery, the whole theory, you're making short notes, plus you're solving MCQs. I'm not saying too much of MCQs, because yeah, I understand theory MCQ kaise manage karoge har din 100 MCQ, it's very doable, right? So 3 din mein approximately around 300 MCQs यू आर गोना डू. 100 क्वेश्चन का क्या बोलते हैं उसको, कस्टम मॉड्यूल सेट कर लो. एंड या डू 300 क्वेश्चन मिनिमम. आई एम सीइंग मिनिमम, क्योंकि इससे तो ज़्यादा बोल सकती थी मैं, 500 बोल सकती थी, 1000 बोल सकती थी, बट आई सेड 100 बिकॉज इट्स प्रीटी डूएबल. एंड शॉर्ट नोट्स, ये जो टाइम टेबल है ये ऐसा टाइम टेबल, आई एम नॉट गोना मेक अ टाइम टेबल दैट इज़ वेरी अनरीचेबल और लाइक ओ ये तो अनडूएबल है, मैम बस बता रही है बताने के लिए. नो नो नो, this is something that you can follow, this is something that you can digest, this is something that you can do, and this is the time you bas ye 90 days hai. You don't have, you know, do you want to study again? Do you want to? This is the best motivation ever. You don't want to study again, to jaan laga do abhi, right? So after surgery, what surgery is you know on the heavier side, I understand. So after that thoda sa chota subject, forensic, right? Easily short notes बनाने हैं. आई एम नॉट गोना राइट इन ईच एंड एवरी बॉक्स दैट शॉर्ट नोट्स बनाने हैं, आपको शॉर्ट नोट्स बनाने हैं. ओके, देन आफ्टर दैट ऑब्सगैनी हैवियर साइड, आई नो, बट मार्क्स भी हैवियर साइड पे है. सो या ऑब्सगैनी शॉर्ट नोट्स बनाने हैं, एंड 100 एम सी क्यूज एवरी डे, 3 दिन अप्रॉक्सीमेटली 300 एम सी क्यूज. ओके, फॉर फॉरेंसिक अप्रॉक्सीमेटली 200 एम सी क्यू. ओके, देन
this, you know, this green dots, you might be wondering that why is Tejaswini just leaving, you know, blanks and not telling us. So raas ki baat hai, baad mein bataungi. That's why I watched this video till the end, and you have to follow this, right? Theek hai, to obs gaini ke baad we are gonna do pharma. Pharma ko talo mat. Don't think ki pharma is very, you know, It's very volatile. I know it's volatile. हाँ ठीक है, fact है, सबके लिए volatile है. सिर्फ आपके लिए, आप special case हो, आप alien हो, नहीं, सब सबके लिए उतना ही volatile है. So pharma को टालो मत. I used to be the person कि मैं सोचती थी नहीं, pharma तो end में करूँगी, end में करूँगी. वो end मेरा कभी आता ही नहीं था. And बस मुझे पता है कि end में literally I was like, मैंने already medicine छोड़ दिया है और 18 subjects मुझे करनी है, तो pharma मैंने कैसे end में, you know, दबोच के उसको कैसे किया है मुझे पता है. So you know, pharma अभी निपटा लो. 17, 18, 19. कोई इतना जनरस नहीं है कि 3 दिन देगा आपको फार्मा के लिए, बट आई एम गिविंग यू 3 डेज, बिकॉज आई नो साइकोलॉजिकल इशू है फार्मा से, सबको डर लगता है. ठीक है, तो 3 दिन है फार्मा के लिए, एंड देन आफ्टर दैट वी आर गोइंग टू डू छोटू सा क्यूट सा सब्जेक्ट ऑफ था. वेरी क्यूट, वेरी इजी, मतलब ऑफ था से इजी सब्जेक्ट कोई है ही नहीं. ठीक है, फिर इसके बाद 4 दिन कौन से सब्जेक्ट को दूंगी जो पी से चालू होता है. ऑब्वियसली योर, यू नो, योर पी एस एम शॉर्ट नोट्स भी बनाने हैं, वन लाइनर्स भी बनाने हैं, यही वो टाइम है. ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली 400 क्वेश्चन पर डे, 100 क्वेश्चन. ठीक है, वो तो रूल है. ऑफ था का 200 हो जाएंगे, 200 MCQ. ठीक है, 27 को मैं अप्रॉक्स क्यों लगा रही हूँ, ये नहीं कि आप लगभग 200 करो. मैं अप्रॉक्स इसलिए लगा रही हूँ क्योंकि आप 200 से ज़्यादा भी कर सकते हो, यू नो, लाइक मे बी 250, 260 और समथिंग लाइक दैट. तो इसके लिए अप्रॉक्स है, वो कम तो नहीं करना है लेकिन ज़्यादा आप कर सकते हो. ओके, देन पीएसएम हो गया, वेरी हैवी योर साइड, वेरी हैवी, दिमाग दुख रहा, ये वो क्यूट सा सब्जेक्ट साइकियाट्री. ठीक है, बहुत क्यूट सा है, एंड बहुत जल्दी से हो जाएगा आपका, एक ही दिन में हो जाएगा. ठीक है, बेसिकली तो आधे दिन में हो जाएगा, बट आई एम वेरी जनरस, तो मैंने एक दिन दिया है साइकियाट्री. फिर उसके बाद ENT, राइट. अभी उसके बाद आगे चलते हैं. ENT कितने दिन दिए मैंने, 2 दिन, तो 200 MCQ, साइकियाट्री के 100 MCQ. ठीक है, फिर आता है पैथोलॉजी. पैथोलॉजी के लिए इट्स ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. पैथोलॉजी अगर आपका बहुत ज़्यादा आप अच्छे से कर रहे हो ना, तो आपका मेडिसिन का फोरग्राउंड बहुत ज़्यादा कवर हो जाता है. तो पैथोलॉजी के लिए आई एम गिविंग 3 डेज. शॉर्ट नोट्स बनाने हैं आपको, इसमें ना प्रीति मैम को फॉलो करना है. आई एम सॉरी, आई एम वेरी जस्ट बायस्ड, बट प्रीति मैम को आपको फॉलो करना है. बेटर इफ़ यू फॉलो हर, यू नो, RR, क्योंकि RR में मैम ने सब कुछ कवर किया है. बट अगर वो आप, यू नो, अराउंड हाफ हो गया, ये हो गया, वो हो गया, तो आप, यू नो, LRR तो मस्ट है, आपको LRR करना ही करना है. पार्ट 1, पार्ट 2 है, एंड यू हैव टू, देर इज़ नो एक्सक्यूज. अगर LRR भी नहीं किया तो भाई यू इतना भी नहीं कर रहा, मतलब डू यू थिंक यू डिजर्व टू पास. जो जो बेचारा RR कर रहा, LRR कर रहा, मेन वीडियोस भी कर रहा, वो पास होना डिजर्व करता है या आप होना डिजर्व करते हो? अगर आपको मेहनत नहीं करनी तो देखो वीडियो बंद करो, जाओ. तो पैथोलॉजी के बाद आपको रेडियोलॉजी करना है. रेडियोलॉजी इजी इजी, पैथो से दिमाग दुखेगा ऑब्वियसली. रेडियो के बाद आपको, यू नो, जस्ट डू ऑर्थो, एंड ऑर्थो के साथ साथ, सॉरी नॉट साथ साथ, ऑर्थो के बाद आपको एनेस्थेशिया करना है. एनेस्थेशिया, ठीक है. फिर उसके बाद फिर से पी आता है, बहुत सारे पी है, नहीं, इसमें आपको पीडिया करना है. मैंने 2 दिन दिए बेसिकली, तो एक ही दिन देना चाहिए. पीडिया बहुत ही क्यूट सा सब्जेक्ट है, जल्दी से हो जाएगा, बट स्टिल आई गिव 2 डेज. आई डोंट नो व्हाई, बिकॉज मे बी आई लाइक पीडिया, दैट्स व्हाई. ठीक है, फिर उसके बाद आप एनेस्थेशिया करोगे. एनेस्थेशिया तो हो गया, सॉरी 2 दिन दिए हैं, मतलब आप एनाटॉमी करोगे. अब आप बोलोगे कि 2 दिन क्या बात कर रहे हो, इधर तो देखो वैसे तो आपकी ज़िंदगी कम पड़ जाएगी एनाटॉमी के लिए, लेकिन आई थिंक 2 डेज डूएबल. मैंने क्या किया था एनाटॉमी का, मैं बताती हूँ. एनाटॉमी से मेरा दुखता है सिर, एंड आई डोंट रियली लाइक एनाटॉमी, आई डोंट इन्जॉय इट एट ऑल. बट मेरा तो फंडा है कि हर एक सब्जेक्ट से प्यार करो, मोहब्बत करो, तभी आप सब्जेक्ट कर पाओगे, है ना. तो मैंने क्या किया एनाटॉमी के लिए, एनाटॉमी मैंने किया तो, यू नो, मिस्ट की मैम है, एंड उनके 25 क्वेश्चन वाले सीरीज है, जितने वीडियोस होंगे उन मैम के मैंने वो किए. एंड यूजुअली 25 सीरीज के ऐसे 2-3 वीडियोस हैं उनके, मैंने सारे कर लिए. एंड
इम्पोर्टेंट टॉपिक मैम ने लिया है, कवर किया है एंड बहुत बार रिपीट भी हुए हैं वही टॉपिक, क्योंकि उन्हीं के हैं एंड 25 क्वेश्चन के यू नो सेम सीरीज है, तो बहुत सारे टॉपिक्स रिपीट है एंड मैं भी बहुत बार रिपीट कर रही हूँ. एग्ज़ाम में लकीली मैंने जो भी पढ़ा था एनाटॉमी का, उसी में से क्वेश्चन आए. तो आपको ये इम्पोर्टेंस बता दूँ मैम का कि शी इज़ जस्ट अमेजिंग. मुझे नाम नहीं याद आ रहा बट शिल्पी अग्रवाल, हर नेम इज़ शिल्पी अग्रवाल एंड शी इज़ जस्ट माइंड बॉगलिंग. क्योंकि इतू सा किया मैंने और उसमें से मतलब इतना वास्ट है एनाटॉमी, उसमें से मैं इतू सा कर रही हूँ और वो इतू से मैं से ही आ रहा है एग्ज़ाम में. आई एम नॉट श्योर सेंटेंस स्ट्रक्चर करेक्ट है या नहीं बट शिल्पी मैम का कर लो यार, जितना भी यूट्यूब पर मिले उतना कर लो ठीक है एनाटॉमी का. एक तो शिल्पी मैम या फिर यू नो आजम सर, ही इज़ द बेस्ट. आजम सर से मैंने बायोकेमिस्ट्री किया था, एनाटॉमी तो शिल्पी मैम से किया. बट आई हाईली रिकमेंड कि एक तो आजम सर से कर लो, शिल्पी मैम से कर लो, या फिर और ज़्यादा मार्क्स लाने हैं 200 के पार जाने हैं तो शिल्पी मैम प्लस आजम सर. ओके ठीक है. फिर उसके बाद और दो दिन पैथो तो हो गया, पीडिया भी हो गया, फार्मा भी हो गया, क्या बचा है, कौन से पी से भाई, बहुत सारे पी है. फिजियोलॉजी यस. फिजियो के लिए दो दिन बहुत ज़्यादा हो गए नहीं, बट फिजियोलॉजी इज ऑल्सो यू नो रियली इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट. इससे क्वेश्चन आएगा तो आएगा बहुत ईजी आएगा. तो फिजियोलॉजी इज़ वेरी डूएबल, वेरी स्कोरिंग, दैट्स वाई गिव टू डेज. ओके फिर डी से हुआ अपना डर्मा. डर्मा अगेन वेरी क्यूट शॉर्ट छोटा सा सब्जेक्ट, एकदम अच्छे वे में एक दिन में आराम से हो जाएगा ठीक है. फिर बी से आता है बायोकेमिस्ट्री. आई नो इट्स वेरी स्केरी, दैट्स वाई आई गिव टू डेज एंड टू डेज में आपका डेफिनेटली यू नो आजम सर का वीडियो तो हो ही जाएगा. दो आजम सर के वीडियो कर लो बस बहुत हो गया, उतने कर लो 100%. अभी मैं नहीं कहूँगी यार कि आरआर करो, ये करो, वो करो, क्योंकि नहीं जाएगा. पहली बात तो सेरेबेलम का आरआर देखा था मैंने. सी आई एम नॉट यू नो, अरे ज्वाइन है या नहीं है, आई एम नॉट यू नो सेइंग कि ये टीचर बेटर है, ये हर एक टीचर बेटर ही है, हर एक टीचर बेस्ट है. बेटर क्या, बेस्ट है. बट मुझे नहीं समझा था पर्सनली बायोकेमिस्ट्री का आरआर, तो मैंने सबको गोली मार दिया एंड आई जस्ट वेंट स्ट्रेट फॉर 2.5 घंटे का आजम सर का आरआर बोल रही हूँ. 2.5 घंटे का वीडियो है आजम सर का यूट्यूब पे, वो कर लो, और होंगे आजम सर के वीडियोस वो कर लो, काफ़ी है. आजम सर सब समझाते भी है अच्छे से, सब कुछ हो जाता है. एंड देन लास्ट माइक्रोबायोलॉजी. ये पहला वाला जो मंथ था ये था आपका अप्रैल, ये ख़त्म हो गया और फिर मई. तो बेसिकली 20 मई तक यू आर कंप्लीटिंग योर फर्स्ट रिवीजन हो गई आपकी. सो अप्रैल मई ठीक है. नाउ लेट मी टॉक अबाउट यू नो दिस ग्रीन डॉट्स दैट आई हैव पुट. सो ऑन 10th अप्रैल, ऑन 16th अप्रैल, 22 अप्रैल, 28 अप्रैल, फिर उसके बाद 4th मई, 10th मई, 16th मई, 22nd मई, 28th, ठीक है वो तो बहुत जाएगा. तो बेसिकली ये जो जो हरे डॉट्स है दैट इज़ द डे वेयर यू आर गोना गिव योर जीटी, ठीक है जीटी दोगे आप एंड ऑल्सो यू आर गोना एनालाइज. आई एम नॉट सेइंग कि आप दूसरा कोई सब्जेक्ट कर रहे हो, ये कर रहे हो, ये भी करो, वो भी करो, एमसीक्यू भी करो और फिर जीटी भी दो, एनालिसिस भी करो, नहीं ये नहीं बोल रही मैं. सुबह से उठना है 9 बजे चुपचाप, आपको 150 क्वेश्चंस लगाने हैं, 11:30 से 2 तक ब्रेक लोगे, ब्रेक में आपको क्या करना है, सोना है. एक तो सो, नहीं तो गाने सुनो, नहीं तो एक्सरसाइज करो, ये तीन में से कोई भी एक काम करना है ठीक है. फिर उसके बाद 2 से 4:30 तक अगेन यू आर गोना गिव योर दिस सेकेंड पेपर, पेपर टू ठीक है. फिर उसके बाद आप सो जाओ, आई हाईली रिकमेंड कि आप सो जाओ ठीक है. फिर सो के उठो एंड देन यू आर गोना एनालाइज, बहुत ईजीली बहुत चिल वे में आपका हो जाएगा ठीक है. फिर जीटी आप दोगे, इन सारे डेज को आप जीटी दोगे, जहाँ जहाँ पे भी मैंने ग्रीन से मार्क किया है आप जीटी देने वाले हो, है कि नहीं, पास होना है कि नहीं, होना है ना, तो जीटी देनी पड़ेगी.
यू नो आई सेड कि मिनिमम आपको 15 GT देनी है. नाउ आई अंडरस्टैंड देर आर फ्यू पीपल हु हैव नॉट गिवन इवन 1 GT. इफ़ दे फॉलो द स्केड्यूल ऑफ GT, मतलब मैंने बोल दिया है कि 10 को देनी है, 16 को देनी है, आप अगर ये फॉलो करते हो यू आर गोना कंप्लीट योर 15 GTs. एंड दैट्स द बेयर मिनिमम यू कैन डू फॉर योर सेल्फ फॉर योर फ्यूचर. ठीक है, इतना तो करना पड़ेगा भाई. अगर आप ये भी नहीं कर रहे ना देन यू डोंट डिजर्व टू पास. इफ यू आर नॉट डूइंग डू यू थिंक यू डिजर्व टू पास? आपको पास होना है क्या? ऐसे ऐसे भीख जैसे पासिंग सर्टिफिकेट लेना है क्या? नहीं ना, कुछ करो, मेहनत करो, उसके बाद पास हो, तभी तो फकर से कह सकोगे कि डॉक्टर हो. यू नो माय मदर, सिंस आई केम बैक टू इंडिया, व्हेनेवर यू नो पीपल रिलेटिव्स एवरीवन यूज्ड टू आस्क अबाउट मी, शी यूज्ड टू से या माय डॉटर इज अ डॉक्टर. आई यूज्ड टू फील अ लिटिल बिट एम्बैरस्ड. आई यूज्ड टू फील आई एम नॉट अ डॉक्टर येट, आई डोंट थिंक आई इवन नो थिंग्स. आई यूज्ड टू थिंक दैट. I still remember, I used to feel guilty. I used to feel like it's just put on me. The title is just there. I don't deserve it. Then I gave the exam. I passed. Now if someone doesn't call me doctor, I just want to slap that person. Now I feel proud to be called a doctor. Now I embrace the title. So if you don't work for it, you will just feel that it's just put on you. You won't feel good about it. तो पूरी शिद्दत से जान लगा के मेहनत करो, डॉक्टर बन जाओ और फिर मुझे पार्टी देना. ओके ठीक है. सो यू गोना डू योर फर्स्ट, आपका हो जाएगा फर्स्ट रिवीजन 20th of May तक. 21 को मैंने क्या लिखा है? ESMI, व्हाट इज इट? ईट. आप रेस्टोरेंट जाओगे, आप बहुत ही डिलिशियस लजीज खाना ऑर्डर करोगे. महंगा होगा, आई डोंट केयर, मेरे पास अभी पैसे नहीं है, नहीं तो दे देती, बट आपको बहुत ही टेस्टी वाला खाना खाना है 21 May को. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. डोंट आस्क मी, नहीं है, मैं नहीं करूँगा, बहुत टाइम पास हो जाएगा. चुपचाप 21 May को रेस्टोरेंट जाओगे या फिर घर पे ऑर्डर करोगे, बहुत ही टेस्टी वाला आपका फेवरेट खाना आप खाने वाले हो. ओके दूसरा ये किसके लिए है? एक्सरसाइज, वेरी इंपॉर्टेंट. ईटिंग के बाद 2 घंटे बाद लगे तो और ये ज़्यादा खाओगे, बहुत टेस्टी होगा. ठीक है, 3 घंटे बाद आप एक्सरसाइज करोगे, करनी ही है एक्सरसाइज. ओके एस फॉर व्हाट? एक्सरसाइज के बाद आप ऑब्वियसली कूल डाउन करोगे, नहाओगे, उसके बाद स्लीप. यू गोना स्लीप लाइक अ बेबी. ओके ठीक है. फिर उसके बाद एम किसके लिए? मैं भी भूल गई. एम किसके लिए? मोटिवेट योर सेल्फ. मेरा कोई भी वीडियो उठा के देख लो, मोटिवेट कर लो खुद को. ठीक है, फिर उसके बाद आई किसके लिए है? इंटेंशन. डेवलप इंटेंशन दैट यू हैव टू पास. इंटेंशनली पुट ऑल द थॉट्स ऑफ यू नो हार्ड वर्क. विजुअलाइज योर सेल्फ, क्लोज योर आईज, विजुअलाइज दैट देर इज दिस टेबल और दिस स्पेस वेर यू सेट एवरी डे यू आर यू नो सॉल्विंग समथिंग, यू आर रीडिंग समथिंग. यू हैव टू विजुअलाइज दैट. ओके Also, what you can do is quickly close your eyes and again visualize that your favorite teacher or someone, you know, who's your idol is taking your interview. I used to do that a lot and definitely I think that helped me a lot. So you're gonna visualize yourself, prepare the questions ki oh sir ma'am ye sab jab question puchhege main kaun sa answer dunga and stuff, you know, kahaniyan banao apne dimag mein 21st ko. वैसे तो I highly recommend that visualize, you know, giving interview या फिर you know visualize कि next day पे मैं ये subjects करूँगा, तो मैं ये कर रहा हूँ, मेरा ये subject हो गया. सोने से पहले ये सब visualize करो. मैं करती थी. I actually have to make a different video about it because I am a very this person who you know visualizes and I believe in the power. Slip of tongue हो रहा है, visualization. I definitely believe in it. मैं अभी certificate लेके आई हूँ, 3rd को I returned, right? But in Delhi I visited AIIMS Delhi. So I'm telling you, क्या किया मैंने आने आते साथ ही. ओके सी दिस, आई मीन स्क्रीन रिकॉर्ड हो रही है, सो सी दिस. I made a, you know, wallpaper out of this.
intentionally I'm just putting things in my brain that I want to, you know, materialize in my life for real, right? So just make a wallpaper. I actually made a very nice wallpaper also. That also I just want to show you right now so that, you know, you get the idea of how things need to be done. अभी यार पता नहीं किधर है वो. आई अंडरस्टैंड थोड़ा साइड ट्रैक हो गया है कन्वर्सेशन, बट आई के नॉट स्ट्रेस ऑन द पावर ऑफ विजुअलाइजेशन. थोड़ा साइड ट्रैक हो गया है कन्वर्सेशन, बट या सो इसी में दिख जाएगा आपको. सो दिस इज द वॉल पेपर दैट वॉज, यू नो, अभी थोड़ा शर्म आ रहा है मुझे, बट या दिस वॉज माई वॉल पेपर फॉर अराउंड 4 months एग्जाम से पहले. And I intentionally, I used to do everything, I used to work on this tab. It used to be with me, you know, around 10 to 12 hours every day. So this was the wallpaper that I was seeing daily. Jaise hi exam hua, I removed it and मैंने actually एक dog के साथ लगाया था अपना picture, because you know, I want a dog and I wanted to, you know, materialize that thing. So, but now I want Eames. I know it's very वाला, but मेहनत तो कर लूँगी ना, तो हो जाएगा hopefully. And this is my new wallpaper. So yeah, it's all about, you know, intention. So develop your intention, you know. ठीक है, तो 22nd को आप GT दोगे. Then what is this S? Okay, yeah, this wraps up, you know, your first वाला अपना मस्त नान बटर में लिपटे हुए सारे सब्जेक्ट्स हो जाएंगे. फिर उसके बाद वापस से आप आते हो एंड यू आर गोना डू सर्जरी 2 days. ये 2 दिन में आप क्या करोगे? सो यू आर गोना, यू नो, डू योर शॉर्ट नोट्स, राइट? एंड देन यू आर गोना सॉल्व, लेट मी राइट शॉर्ट नोट्स, प्लस यू आर गोना डू FMG सॉल्यूशंस अराउंड 500 क्वेश्चन होंगे. आई एम गिविंग 2 days एंड इट्स वेरी डूएबल, हो जाएगा. FMG सॉल्यूशन 8th edition ऑनलाइन PDF में, इफ़ यू डोंट हैव इट्स देयर ऑन माई टेलीग्राम चैनल आपको कमेंट में पिन किया हुआ कमेंट दिखी जाएगा, तो वहाँ से उठा लो एंड आपको FMG सॉल्यूशन करना है हर एक सब्जेक्ट का, ठीक है? तो सर्जरी हो गया, ये वाला अपना ऑब्स गए नहीं, 2 days FMG सॉल्यूशन एंड आपको शॉर्ट नोट्स पढ़ने हैं जो कि आपने फर्स्ट इसमें बनाए, अपना फर्स्ट रीड में जो भी टाइम दिया मैंने, आपने उसमें क्या किया, आपने उसमें पढ़ा और शॉर्ट नोट्स बनाए और 100 MCQs किए डेली, राइट? तो वो शॉर्ट नोट्स पढ़ने हैं प्लस FMG सॉल्यूशन करना है. फिर F फॉर फॉरेंसिक, ठीक है? फिर उसके बाद P फॉर फार्मा, या फार्मा फार्मा के बाद क्यूट सा साइकियाट्री, ठीक है? ओके, देन उसके बाद PA पैथोलॉजी, बहुत सारे पी है यार, बहुत सारे पी है, ठीक है? थर्ड को यू आर गोना गिव योर GT, दिस इज़ फॉर PDA, फोर्थ इज़ फॉर PDA, राइट? 2 दिन दे रही हूँ PSM के लिए. फिर उसके बाद कौन सा बचता है? फिजियोलॉजी, ओके. PSM आपका हो जाएगा 5-6 को, 7th को फिजियोलॉजी, राइट? फिर उसके बाद आप क्या दोगे? एनाटॉमी को 8, फिर उसके बाद 9th को GT दोगे, फिर एनाटॉमी के बाद आप ऑर्थो करोगे, राइट? फिर D से अपना डर्मा, ओके. देन R से अटक क्यों रहा है ये? व्हाई इज द वीडियो लैगिंग? एनीवेज, ठीक है. R से अपना रेडियो, A से एनेस्थेशिया, राइट? E से ENT, फिर कौन सा? O से ऑर्थो तो हो गया, ऑफ था, राइट? B से बायोकेम, M से माइक्रोबायोलॉजी, ठीक है. अरे तेजस्विनी, व्हाट इज दिस, व्हाट इज दिस बिहेवियर? मेडिसिन था ही नहीं. हाँ, आपने नहीं पढ़ा तो हमको भी नहीं पढ़ाना है क्या? नहीं, ऐसे कुछ नहीं है. मेडिसिन आप हर रोज़ करोगे, एवरीडे मेडिसिन, एवरीडे. वन वीडियो, वन वीडियो,
व्हाट इज दिस? वेट, होल्ड योर गन्स. मेरे पास ऐसा क्या है जो आपके पास नहीं है? आई मीन फर्स्ट टाइम उसके पास नहीं है. तजुर्बा, मेरे पास तजुर्बा है. मैंने पहले ही मेडिसिन नहीं किया, बट अगर आप मुझसे अभी पूछते हो कि आपको मेडिसिन करना होता तो आप यू नो, बट अगर मैं आलसी भी महसूस करती हूँ और स्टफ एंड लाइक कुछ तो ऐसा इंटेलिजेंट वे होगा जिसमें यू नो आई कैन डू मेडिसिन इन अ वेरी शॉर्ट क्रिस्प एंड ऐसे वे में जिससे बर्डन ना आए. तो अगर आप मुझसे ये अभी पूछते हो विद दिस तजुर्बा दैट आई हैव, सो व्हाट आई रेकमेंड इज वन वीडियो एवरी डे. कौन सा वीडियो? मेन वीडियो क्या? आरआर क्या? क्या बोल रहे हो आप? तो देखो, यूट्यूब पे TNDs होते हैं, टेस्ट एंड डिस्कशन. TNDs बेसिकली क्वेश्चंस होता है एंड वो क्वेश्चन मारवा सर खुद एक्सप्लेन करेंगे कि ये वाला ऑप्शन क्यों नहीं है, ये वाला ऑप्शन क्यों है एंड स्टफ. ही इज जस्ट, if I speak something, it will be like an insult because I'm speechless. Whenever it comes to Marwa sir, he's like an ocean and whatever I say will just be like a drop. So this is sorted. This is how you are gonna, you know, do your all 19 subjects and aapka first read ho gaya, aapka second read ho gaya. कब तक हो गया? यू नो 18th ऑफ जून, ये वाला जून का चल रहा है. दिस पेज इज फॉर यू नो जून. सो 18th ऑफ जून यू आर सॉरी टिल 18th ऑफ जून आपको हर एक सब्जेक्ट का आइडिया आ गया होगा, राइट? तो इसके बाद ये जो पिंक पिंक लाइन बनाई है मैंने, दिस लाइन इज फॉर यू, राइट? देखो, 1 तारीख को इज द लास्ट डे. 1st of July इज द लास्ट डे वेयर यू विल बी गिविंग योर GT, ठीक है? एंड माई रिकमेंडेशन, लास्ट GDs दैट आई गेव जस्ट बिफोर एग्जाम, लाइक 2 to 3 days बिफोर एग्जाम आई गेव माई GDs. आई नेवर स्टॉप गिविंग GT. एंड माई रिकमेंडेशन इज चूज द मोस्ट ईजीएस्ट GT. कुछ GT ऐसे होते हैं जो बहुत ईजी होते हैं, जिसमें लाइक द मैक्सिमम आई स्कोर्ड वॉज लाइक 236, ओके? एंड वो GT आप दो ईजी वाले. डोंट वरी, एंड में मैं आपको GDs बोल, मतलब लाइक स्क्रीनशॉट दे दूंगी, ठीक है? ये वाले दे दो, ये वाले बहुत ईजी GD है, इसमें आपको 200 के ऊपर आएंगे. तो एक ऐसे मेंटल इमेज बन जाती है एंड यू नो दैट जस्ट गिव्स यू काइंड ऑफ सूडो कॉन्फिडेंस ही कह लो, जो भी कह लो. कॉन्फिडेंस बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है एंड यू जस्ट गेट दैट कॉन्फिडेंस. तो लास्ट के जो 5 GDs है ना, 1st July को, फिर 27 June, 15, 21 एंड योर 9th, मैं इजी वाले GDs आपको दे दूंगी, ठीक है? और इजी वाले GDs आपको करने हैं, ओके? कॉन्फिडेंस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ये जो मैंने लाइन मारी है आप पे नहीं, इस पे क्या बोलते हैं, सैमसंग नोट्स पे, तो ये जो लाइन मारी है मैंने 19th of June से लेके तो 5th तक, इसमें आपको अपना दिमाग चलाना है. आपके जो जो टॉपिक वीक है, जो जो टॉपिक बहुत वोलेटाइल है, मैंने आपको कहा था शॉर्ट नोट्स बना लो, ठीक है? तो आप 20 May तक के शॉर्ट नोट्स बना रहे हो हर सब्जेक्ट का. तो इसमें आप रिवाइज करोगे यू नो ऑल योर शॉर्ट सब्जेक्ट्स. प्लस अगर आप GD में बार बार गलत कर रहे हो वो क्वेश्चंस, नोट डाउन दोज एंड यू आर गोना रिवाइज दोज डिफिकल्ट क्वेश्चंस ऑफ GTs ड्यूरिंग दिस टाइम. ऑल्सो यू आर गोना डू लॉट ऑफ इमेजेस, लॉट ऑफ इमेजेस, लाइक पूरे 19 सब्जेक्ट्स के आपको इमेज करने हैं. सारे इमेजेस आप कर लोगे, ये दिन है वो, इन दिनों में. सो दिस इज बेसिकली फ्रॉम 19th of June टिल 5th of July इट इज़ योर 14 days, राइट? तो इन 14 days में आप अपने हिसाब से तोड़ मरोड़ के, मोड़ ताल जो भी करके, यू नो कुछ उम्र बना के पूरे 19 सब्जेक्ट को आपको इन 14 days में you have to revise all your 19 subjects. This is your, क्या बोलते हो, एकदम ऐसे लोहा जब गर्म है और उसको मारना रहता ना, ये वाला टाइम है वो. last 14 days, do you realize that? It is very important, that's why it's blank. And don't worry, I plan, you know, around last 14 days ko bhi main ek video banaungi, because last days are very very important. Wo main abhi nahi kahungi, uske liye separate video banana padega, kyunki I just want to, you know, pack the whole day for you.
लाइक होल डे, बिकॉज माई डेज वर सो पैक्ड. इफ यू गाइस सी माई स्केड्यूल यू विल बी लाइक ये पागल थी क्या, इतना कौन करता है. मैंने यू नो आई स्केड्यूल्ड लाइक इवन माई इवन द टाइम वेन आई शिट एंड गो फॉर वॉशरूम एंड ड्रिंक. आई जस्ट डिड एवरी डैम थिंग. माई स्केड्यूल इज दैट ऑफ अ crazy person, but I gave you the most easiest one, the most easiest जो कि बहुत doable है. तो कहना ही नहीं कि आपके schedules ऐसे होते हैं कि भाई क्या ही मतलब. It's doable, it is ठीक है. जब and definitely okay, listen. See, I know it's your dream to give interview to, you know, bade bade log, like, you know, our teachers, right? But I definitely, if you are following any of my videos or my schedule, please let me take your interview. Please, please. I will definitely enjoy it and it will be just so much fun. Finally, mil ke baat karenge, theek hai? And bahut agar interview dena hai to pass ho jao, theek hai? So that is also a kind of motivation and that's it. Jaan laga do. Today is 6th of April and kal se jaan laga do, theek hai? Mood ke mat dekhna. Aapke liye kaun sa din hai, wo SME ka hai na, EESMI kahan pe gaya? 21st ko tha. 21st of May is the only day it's your cheat day, right? जब आप रेस्टोरेंट में जाके खाना खाओगे, बहुत अच्छे से सोओगे, एक्सरसाइज करोगे एंड what? मोटिवेट करोगे खुद को एंड that's the only one day that I'm giving you. क्योंकि देखो और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ कि आप कोई भी मूवी नहीं देखोगे. There are people who उससे कि ठीक है थोड़ा ब्रेक ले लो, मूवी देख ब्रेक ले लो. मैंने कब कहा मत लो, लो लो, लेकिन ब्रेक में एक्सरसाइज करनी है या फिर गाने सुनने हैं, ठीक है. डोंट डू दिस मिस्टेक. मैंने एक मिस्टेक की थी, मैंने 12th फेल देखा था. मूवी भी इतनी अच्छी देखी थी, बहुत अच्छी थी, मेरे दिमाग में रही वो 3-4 दिन, और अगर वो नहीं रहती ना और अच्छे से करती मैं, क्योंकि इट स्टेज. तो आप मूवी मत देखना, आप कोई सीरीज मत चालू कर देना, कोई एनिमे को कोई एपिसोड मत देखना, प्लीज़ एग्जाम देने के बाद देखना, ठीक है. रील्स इंस्टाग्राम अगर आपके पास है तो भाई अब सॉरी आई डोंट वांट टू टॉक विथ यू, राइट. ठीक है, आप बोलोगे मुझे बात नहीं करनी, मैं मेरे रील से देख लूँगा. भाई इंस्टाग्राम इज लाइक पॉइजन, बट इट कैन बी लाइक अ गुड पॉइजन ऑल्सो बैड पॉइजन ऑल्सो. मैं बोल तो पॉइजन ही रही हूँ. लाइक इवन नाउ आई एम जस्ट सो यूज, आई जस्ट अपलोड थिंग्स, आई जस्ट टॉक टू पीपल, बट आई डोंट गो टू रील्स. आई मीन आई डू गो, बट इट्स वेरी रेयर, बिकॉज आई हैव लॉस्ट दैट हैबिट ऑफ यू नो स्क्रॉलिंग एंडलेसली एंड स्टफ, एंड इट्स लाइक क्या बोलते हैं, दलदल है. वंस यू गो इन, यू गो इन, यू ऑल्सो नो वन रील, टू आवर्स, फोर आवर्स मल्टीप्लीकेशन ही होता उधर. सो प्लीज डोंट गो ऑन इंस्टाग्राम, डोंट रिप्लाई टू एनी वन. इफ दे थिंक यू आर डेड, इट्स ओके, इट्स ओके. शो दम दैट यू आर अ डॉक्टर एंड यू आर अलाइव आफ्टर योर एग्जाम, राइट. ठीक है, तो इसी के साथ आई वुड से बाय. जान लगा दो, बहुत मेहनत करो, बहुत मेहनत में कोई कंजूसी नहीं, ठीक है. कंजूसी दूसरी जगह पर कर लेना, लेकिन मेहनत में कोई कंजूसी नहीं. ओके, स्टडी हार्ड एंड हैप्पी स्टडिंग, लेट्स डू इट, बाय.